Okay, so let's begin with next question. That is question number 10th. A U-tube contains water and methylated spirit separated by mercury. The mercury columns in the two arms are at the same level with 10 cm of water in one arm. So, ek arm mein 10 cm water hai and 12.5 of spirit in the other arm as shown in figure. So you are supposed to find out relative density of spirit. मतलब supposed to find out density of spirit with respect to density of water. ये ratio आपको find करना है. So your time starts now. Simple thing. You should know if I take two points at the same level. मैं यहाँ पे एक point लेता हूँ A और मैं same horizontal level पे दूसरा point लेता हूँ B. तो किसी भी दो point if they're at the same horizontal level the pressures are same. So pressure at A and pressure at B are equal. How do you measure pressure? H pro G. A point के ऊपर क्या है? Water है. तो आप बोलोगे H water rho water G और उसके बाहर atmosphere होगा मान लेते हैं. B point पे क्या है? Spirit है. तो H of spirit rho of spirit G plus atmospheric pressure ये और ये हो गया cancel. तो अल्टीमेटली व्हाट यू हैव इज रो एस बाय रो डब्ल्यू ये फाइंड करना था तो रो एस बाय रो डब्ल्यू इज नथिंग बट रो एस बाय रो जी भी कैंसिल होने वाला है बाय द वे जी विल आल्सो गेट कैंसिल आउट सो आई विल इंक्रीज वन स्टेप इफ यू वांट तो मैं लिखूंगा एच डब्ल्यू रो डब्ल्यू जी इक्वल टू एच एस रो एस जी कैंसिल कैंसिल तो रो एस by rho w is just hw by hs. Height of water column is 10 and that of spirit is 12.5. 10 upon 12.5 is nothing but 0.8. कैसे? Simple है. ये ऐसा है, मैं इसको 100 लिखता हूँ. है ना? मैंने एक extra लिखा तो एक adjust भी करना पड़ेगा. 1's are 8's are 0.8. तो रिलेटिव डेंसिटी ऑफ स्पिरिट इज 0.8. तो फ्लूइड स्टैटिक्स में अगर आपको बोला है कि व्हाट इज रिलेटिव डेंसिटी ऑफ वन लिक्विड विद रिस्पेक्ट टू अदर तो दो पॉइंट लेना सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे एंड यू से दैट द प्रेशर्स आर इक्वल बिकॉज दीज टू पॉइंट्स आर एट सेम हॉरिजॉन्टल लेवल. क्लियर? ओके. So this is how you were supposed to solve this question. Next, in a wind tunnel experiment, the pressures on the upper and lower surfaces of the wings are 0.9 N/5 Pa, 0.91 N/5 Pa. If the area of the wing is 40 m², the net lifting force on the wing is, and your time starts. It is simple. आपको बोला है नेट लिफ्टिंग फोर्स. आपको पता होना चाहिए नेट लिफ्टिंग फोर्स कैसे निकालोगे. तो नेट लिफ्टिंग फोर्स और ये एरोप्लेन के विंग्स पे भी एप्लीकेबल है. फोर्स दैट लिफ्ट्स इज नथिंग बट डिफरेंस इन प्रेशर इनटू एरिया. डिफरेंस इन प्रेशर P2 - P1 मतलब लोअर पे और अपर पे जितना प्रेशर होगा उसका डिफरेंस इनटू एरिया. P2 is 0.91 × 10⁻⁵ और P1 is 0.9 × 10⁻⁵. Area of the wing is 40 m². तो without thinking a lot, आपको दिख रहा है यहाँ से कि यहाँ पे 0.01 है total difference, मतलब सिर्फ power का adjustment होगा और 40 है तो हो गया. 10⁻⁺, this is 10⁻⁺, 0.01, 10⁻⁺ होता है, into 10⁻⁵ × 40. So this is 4 × 10⁴ N. So option number B aayega. Right? Easy. Next question. The force acting on a window of area 50 by 50 cm of submarine at a depth of 2000 m in an ocean, the interior of which is maintained at the sea level atmospheric pressure is. So you're supposed to find out what is the force acting on a window of area 50 by 50 cm of a submarine. It is a submarine.
and that submarine is at a depth of 2000 meter. So solve it. So the force acting on a window of area 50 by 50 centimeter, matlab ye tumhara 2500 into 10 power minus 4 meter square aayega. Depth aapko diya hai, ya aap d bolo ya h bolo, it is 2000 meter. The interior of which is maintained at sea level atmospheric pressure. ये सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दिया है आपको, बिकॉज यू डोंट नीड इट. अगर मेरे पास एक सबमरीन है, सो लेट्स से आई हैव अ सबमरीन हियर, सबमरीन के विंडो पे प्रेशर विल बी बिकॉज ऑफ द आउटसाइड लिक्विड, राइट? यू डोंट हैव टू डू कंसीडर एटमॉस्फेरिक प्रेशर. ओके, तो आउटसाइड प्रेशर की बात चल रही है, तो इट इज सिंपल, प्रेशर इज एच रो जी. H 2000 into 10 power 3, rho 10 power 3, okay, right, into G is 10, matlab this is 2 into 10 power 7. Aapko pucha hai what is force, you know pressure is force upon area, to force is pressure into area, pressure 2 into 10 power 7, area 25 into 10 power minus 2. So 50 into 10 power plus 5, matlab 5 into 10 power 6 Newton, option number C. Right? So kuch nahi tha. Ye confusion karne ke liye diya tha, interior of which. Vaise, if you see some standard books, वो बोलेंगे outside pressure P is equal to atmospheric pressure plus H rho G, which is true, क्योंकि विंडो पे प्रेशर अंदर से भी लगेगा, बाहर से भी लगेगा, बाहर से भी लगेगा because of the water column, अंदर से भी लगेगा because of the atmospheric pressure. But if you remember, हम जब प्रेशर मेजर करते हैं तो हम P minus PA मतलब गेज प्रेशर ही मेजर करते हैं. तो यहां जो मैंने डायरेक्ट लिखा, this is actually गेज प्रेशर. आपको याद होगा मैंने कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया था गेज प्रेशर, द डिफरेंस ऑफ प्रेशर एट अ पॉइंट माइनस एटमॉस्फेरिक प्रेशर, मतलब द डिफरेंस ऑफ एब्सोल्यूट प्रेशर एंड एटमॉस्फेरिक प्रेशर, दैट इज गेज प्रेशर. तो हम लोग गेज प्रेशर की ही बात करते हैं नॉर्मली, क्लियर? तो इफ आई डोंट कंसीडर एटमॉस्फेरिक प्रेशर, सिंपल एच रो जी करो, खत्म करो, सिंपल थिंग. नेक्स्ट क्वेश्चन, अ पीस ऑफ सॉलिड weighs 120 gram in air, 80 gram in water, 60 kilogram in liquid. ये नहीं हो सकता. It can be either 120 kilogram in air, 80 kilogram in water, and 60 kilogram in a liquid. It cannot be कि grams in two के साथ kilogram in the other. Anyways, the relative density of solid and that of liquid R. So you are supposed to see, you are supposed to find out relative density of solid and liquid. So what I'll do is, I'll just keep the question in the original form and let you think about it. In such cases, first of all, you need to know that what is relative density of solid. So pehle hum log relative density of solid ki baat karenge. That is equal to weight of the solid in air upon weight of the solid in air minus its weight in water. Weight in air 120 g mg, तो ये ग्राम नहीं है, ये mg है. So mass is 120 and g is external to gravity upon 120 g minus in water is 80 g. Matlab ye aayega aapka 120 g by 40 g, that is 3. So option number C or D mein se ek aayega. Ye ho gaya relative density of solid. Humko aur ek cheez puchi hai, that is relative density of liquid. How do you find out relative density of liquid? The same way, but with slight modification.
So relative density of liquid, इसका फॉर्मूला कैसे बनेगा? वेट इन एयर माइनस वेट इन लिक्विड अपॉन वेट इन एयर माइनस वेट इन वॉटर। पहले केस में क्या था कि एक सॉलिड का पीस है जिसको आपने एयर में रखा है 120g, वाटर में रखा है 80g, फिर आप लिक्विड में रख रहे हो तो 60g। तो जब रिलेटिव डेंसिटी ऑफ सॉलिड पूछा है, तीन केसेस हैं, अंडरस्टैंड दिस थिंग। तो पहला केस है सॉलिड इन एयर, दूसरा केस है सॉलिड इन वाटर, ये वाटर है, तीसरा केस है सॉलिड इन लिक्विड, ये लिक्विड है। तो रिलेटिव डेंसिटी ऑफ सॉलिड जब पूछा होता है तो वेट इन एयर अपॉन लॉस ऑफ वेट, जब रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड पूछा है ऑफ लिक्विड, तो आप क्या करोगे, बहुत सिंपल केस है, रिलेटिव डेंसिटी ऑफ सॉलिड इन लिक्विड भी आप डिफाइन कर सकते हो, कर सकते हो ना। तो यहां पे से वेट इन लिक्विड करोगे, फिर रिलेटिव डेंसिटी ऑफ सॉलिड इन एयर अपॉन रिलेटिव डेंसिटी ऑफ सॉलिड इन लिक्विड, इसका रेशियो होगी। तो इसका जब रेशियो लेते हो आप, तो यू आर गेटिंग दिस पर्टिकुलर फॉर्मूला। मैं और भी बता सकता हूं, वेट रिलेटिव डेंसिटी ऑफ सॉलिड इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेट इन एयर माइनस वेट इन वाटर। तो हम लोग कर सिर्फ इतना रहे हैं, हम लोग सॉलिड का रिलेटिव डेंसिटी देख रहे हैं एयर में और उसी का रिलेटिव डेंसिटी देख रहे हैं लिक्विड में, और दोनों का रेशियो ले रहे हैं। सो रिलेटिव डेंसिटी ऑफ सॉलिड इन एयर, रिलेटिव डेंसिटी ऑफ सॉलिड इन लिक्विड, तो ये क्या आएगा, वेट इन एयर माइनस वेट इन लिक्विड अपॉन वेट इन एयर माइनस वेट इन वॉटर, समथिंग लाइक दिस। तो सिंपल है ये, तो यू आर जस्ट टेकिंग बोथ केसेस साइमल्टेनियसली एंड टेकिंग रेशियो। समझा गया यहां तक? पक्का? ओके, समझा है, अच्छी बात है। बट नॉर्मली क्या होता है ना, करेक्शंस यू हैव टू अंडरस्टैंड। मैंने क्या लिखा था, रिलेटिव डेंसिटी ऑफ सॉलिड इन एयर, नहीं इन वाटर, अपॉन रिलेटिव डेंसिटी ऑफ सॉलिड इन लिक्विड, दिस इज वॉट इट इज, नॉट इन एयर। तो आप सिर्फ हां मत बोला करो, बिकॉज आई विल राइट फ्यू थिंग्स इंटेंशनली रॉन्ग। रिलेटिव डेंसिटी इन एयर का क्या क्वेश्चन है, हम लोग हमेशा नॉर्मली डेंसिटी इन एयर ही तो मेजर करते हैं, तो उसको रिलेटिव क्यों बोलूंगा मैं, जब आप एक ऑब्जेक्ट को वाटर में या लिक्विड में रखोगे तब रिलेटिव डेंसिटी की बात होगी। तो ये फॉर्मूला कहां से आया, यू नीड टू अंडरस्टैंड ये फॉर्मूला कहां से आया। सो रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड इज नथिंग बट दिस पर्टिकुलर फॉर्मूला विच आई हैव रिटन, तो इजी है। तो रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड डब्ल्यू ए माइनस डब्ल्यू एल, डू वी नो डब्ल्यू ए, 120g, डब्ल्यू एल 80 नहीं 60g, डब्ल्यू ए 120g, दिस इज 80g, दिस इज 60, दिस इज 40, है ना, ऊपर 60 नीचे 40, 6/4 इज 3/2, ऑप्शन नंबर डी। याद रहेगा फॉर्मूला कैसे आया? नहीं, यू हैव लुक लाइक यू हैव डाउट, इज इट क्लियर? ओके, इफ यू हैव डाउट यू कैन आस्क मी नाउ, नाउ नो इश्यूज। नेक्स्ट क्वेश्चन, अ ग्लास ट्यूब 80 सेंटीमीटर लॉन्ग ओपन एट बोथ एंड्स इज and open at both ends is half immersed in mercury, then the top of the tube is closed and is taken out of the mercury, a column of mercury 20 cm long then remains in the tube, atmospheric pressure is how much? So what you are supposed to do is, I'm just explaining you the question first, aapko ye pata hona chahiye, let's take a container which has mercury, so a container hai that has mercury, और सपोज यहाँ तक ये मर्क्यूरी भरा हुआ है,
Now we are inserting a tube, capillary tube, inside this half immersed. Okay, so half immersed मतलब initially मान लेते हैं कि यहां तक mercury होगा half immersed, तो यहां तक mercury होगा more or less. I know the level should fall down. Yes, but level falls down for capillary. This is tube. Capillary has very small opening like a bore. अब हमने मतलब मान लो ये है आपका 40 सेंटीमीटर. 40 सेंटीमीटर is occupied and 40 सेंटीमीटर empty because half immersed है इसके लिए, right? तो यहाँ जो pressure होगा उसको मैं P1 बोलता हूँ. देखेंगे why I am taking pressure here. अब हमने जब इसको बाहर निकाल दिया इस ट्यूब को, तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन बाहर कैसे निकाला, ऊपर मैंने क्लोज किया और उसको बाहर निकाला. तो मैंने ऊपर क्लोज किया पहले, फिर उसको बाहर निकाला है. तो इन दिस केस 20 सेंटीमीटर स्टिल रिमेन्स. तो 20 सेंटीमीटर इज ऑक्यूपाइड मीन 60 सेंटीमीटर इज एम्प्टी, राइट? ये मैं मान लेता हूं प्रेशर P2 है. So here you have to apply P1 V1 equal to P2 V2, क्योंकि this is a process where there is no change in temperature. So we have to relate pressure and volume. By the way, P1 V1 equal to P2 V2 क्या था? Boyle's law for a gas, right? So you have to apply this particular thing here. Now we can relate. हमको क्या find करना है? हमको बोला है a column of mercury 20 centimeter remains, atmospheric pressure is. What is P2 basically? So P2 is P1 V1 by V2. This is important step. अब पहले केस में P1 directly atmosphere को expose था, तो P1 क्या होगा? Atmospheric pressure P0. V1 by V2, this is where you can go wrong. V1 40 लोगे, V2 क्या लोगे? 20. Exactly opposite of that. Why? मैंने बोला इसलिए P1 is exposed to atmosphere. तो उस point के ऊपर का air column लिया जाता है. तो यहां पे अभी air filled हो गया होगा ना, मैंने जब क्लोज कर दिया और बाहर निकाला तो उसके ऊपर एयर है. कितना एयर है? 60, करेक्ट? तो व्हाई आई एम राइटिंग लाइक इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम, बिकॉज़ वॉल्यूम इज प्रोपोर्शनल टू लेंथ ऑफ द ट्यूब. याद है क्या? पाई आर स्क्वायर एल. इफ आई टेक वॉल्यूम का रेशियो, वॉल्यूम इज प्रोपोर्शनल टू, आप बोलोगे पाई मतलब आर स्क्वायर इनटू एल, है ना? पर दोनों तो ट्यूब सेम ही थे, तो आर स्क्वायर कांस्टेंट है, मतलब वॉल्यूम इज प्रोपोर्शनल टू लेंथ. इसलिए मैंने डायरेक्ट लेंथ का रेशियो लिया है यहां पे डायरेक्टली. ओके, सो विदाउट डूइंग मच ट्रबल आई हैव डायरेक्टली टेकन द रेशियो ऑफ वॉल्यूम एज रेशियो ऑफ लेंथ. मतलब P2 आपको क्या मिल गया? आपको P2 मिल गया. यू हैव P2 एज 2/3 टाइम्स ऑफ P0. क्लियर? मतलब हमको क्या चाहिए था? एटमॉस्फेरिक प्रेशर. तो P0 चाहिए था, तो P0 कितना आएगा? 3/2 टाइम्स ऑफ P2. इज इट क्लियर? गुड. सो व्हाट इज, हाउ डू यू सॉल्व दिस क्वेश्चन नाउ फ्रॉम फिगर 2? इफ आई आस्क यू दैट यू सपोज टू सॉल्व नाउ, फिर क्या करोगी? हाउ डू यू सॉल्व दिस? हाउ डू यू फाइंड आउट P2? व्हाट इज P2? What is P2? कैसे देखोगे? If I write P2 plus 20 centimeter of Hg is equal to P0. What does this mean? मैंने ऐसा क्यों लिखा? P2 plus 20 centimeter of Hg equal to P0. आउटसाइड प्रेशर. She said something.
नहीं पता, ये ट्यूब को उल्टा कर दो। अगर मैं ट्यूब को उल्टा कर देता हूं अभी क्या होगा ये बताओ। ये नहीं, ये है 60 सेंटीमीटर, ये है 20 सेंटीमीटर, इसके ऊपर है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। हाँ, तो अभी एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या आएगा बताओ। विल इट बी P2? ये P2 है यहाँ पे ना, दिस दिस इज P2 हियर, दिस इज P2 हियर, करेक्ट करेक्ट। तो प्रेशर हियर P2 प्लस प्रेशर हियर दैट इज 20 सेंटीमीटर ऑफ Hg विल गिव मी P0। ये पॉइंट क्लियर है क्या? क्योंकि यहीं पे तो कंफ्यूजन क्रिएट होता है। इज इट क्लियर? हाउ डिड आई राइट दिस इक्वेशन? P2 प्लस 20 सेंटीमीटर ऑफ Hg इज इक्वल टू एटमोस्फेरिक प्रेशर। बट वॉट इज P2? इज 2/3 P0 प्लस 20 सेंटीमीटर ऑफ Hg। हाउ डू राइट डाउन दिस 20 सेंटीमीटर ऑफ Hg? तो 20 सेंटीमीटर इतना पड़ेगा। आई कैनॉट चेंज इट, क्योंकि आंसर में क्या बोला है, व्हाट इज एटमॉस्फेरिक प्रेशर इन सेंटीमीटर ऑफ Hg, तो मैं इसको चेंज नहीं कर सकता, टू कीप इट लाइक दिस। तो ये मुझे मिलेगा P0 - 2/3 P0 इक्वल टू 20 सेंटीमीटर ऑफ Hg। दिस इज 1/3, मतलब P0 / 3, 20 सेंटीमीटर, मतलब P0 इज हाउ मच? 60 सेंटीमीटर ऑफ Hg, ऑप्शन नंबर सी। मैं वापस समझा देता हूँ, क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है। ट्रिकी इन द सेंस कि क्या है, आपके पास एक ट्यूब था, कैपिलरी नहीं, क्या था? ट्यूब। कैपिलरी भी ट्यूब होता है बट विद अ स्मॉल बोर, क्योंकि फिर मैं अगर बोलूंगा कैपिलरी है तो आप बोलोगे ये लेवल नीचे आना चाहिए। मर्क्यूरी के केस में क्या होता है? फॉल। वाटर के केस में क्या होता है? राइज। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि दिस इज अ ट्यूब विच वी आर नॉट ट्रीटिंग एज अ कैपिलरी, बिकॉज इन केस ऑफ कैपिलरी द लेवल फॉल्स। अब मैंने हाफ ट्यूब को इमर्स कर दिया मर्क्यूरी में, मतलब हाफ पोर्शन मर्क्यूरी से भर गया, हाफ में एयर है, ऊपर से मैंने क्लोज कर दिया, इसको बाहर निकाल दिया, राइट। तो सबसे पहले यू हैव टू अप्लाई दिस लॉ विच टेल्स यू PV इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट, मतलब P1 V1 इक्वल टू P2 V2, मतलब P2 इज इक्वल टू P1 V1 / V2। बट आफ्टर दिस स्टेप, बट V इज प्रोपोर्शनल टू R2L, क्योंकि ये अगर R है, ये अगर लेंथ L है, तो वॉल्यूम विल बी पाई R2L, बराबर। बट R इज कॉन्स्टेंट, सो V इज प्रोपोर्शनल टू L सिंस R इज कॉन्स्टेंट। क्लियर यहां तक? गुड। तो हमको वॉल्यूम का रेशियो मिल गया, तो हमको P2 मिल गया इन टर्म्स ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर 2/3 P0। यहां तक कोई डाउट होना नहीं चाहिए। डाउट कहाँ क्रिएट होता है? डाउट यहाँ क्रिएट होता है, P2 यहां पे जो भी एयर कॉलम होगा वो कितना प्रेशर जनरेट कर रहा है यहाँ पे? P2। उसके बाद कितना है? 20 सेंटीमीटर ऑफ Hg। तो P2 प्लस 20 सेंटीमीटर ऑफ Hg विल बी इक्वल टू एटमॉस्फेरिक प्रेशर, राइट? गुड। क्लियर है क्या कि वापस बताऊं? Why it is इक्वल टू P0? Why P2 प्लस 20 सेंटीमीटर ऑफ Hg इज इक्वल टू P0? यहां पे मैंने लिया है P2 पॉइंट, दिस P2 प्लस 20 सेंटीमीटर ऑफ मर्क्यूरी कॉलम, दिस इज 20 सेंटीमीटर ऑफ मर्क्यूरी कॉलम, Why it is इक्वल टू P0? दैट इज व्हाट आई एम आस्किंग। यहां तक क्लियर है क्या? यहां तक समझा गया आपको ये अप टू दिस पॉइंट? Why I can write this equation? That is what I am asking you. वो पॉइंट के अब मर्क्यूरी 20 सेंटीमीटर, मर्क्यूरी के कॉलम, इसलिए इसलिए बेसिक्स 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 So you need to read little bit about pressure at same horizontal level. तो वो तुमने पढ़ना, फिर तुमको समझेगा कि P2 plus 20 centimeter of Hg equal to P0 क्यों आया।
So this is the only thing that you need to verify, check for yourself, or convince yourself, better to say. खुद को convince करना पड़ेगा ये equation कहाँ से आया. थोड़ा सा pressure के बारे में पढ़ो और easy concept है. Look at it. P2 is 2 by 3 times of P0. So P0 minus 2 by 3 times of P0 is 20 centimeter. So P0 is 60 centimeter. Question हो गया. Simple सा question था. कुछ नहीं था वहाँ पे. This question is a joke. Three vessels A, B, C of different shapes contains a water up to same height. ये important है. Same height. Okay. As shown in figure, bottom pressure PA, PB, PC होगा. Okay. Then यहाँ पे प्रेशर पी ए है, यहाँ पे प्रेशर पी बी है और यहाँ पे प्रेशर पी सी है. वॉट इज द प्रेशर एट दिस सरफेसेस हियर. दिस इज सम लॉ इक्वल. तो इट द प्रेशर एक्सर्टेड बाय लिक्विड कॉलम डज नॉट डिपेंड ऑन द एरिया ऑफ द बॉटम बट इट डिपेंड ऑन द हाइट. ऐसा क्यों? फोर्स पर यूनिट एरिया. इट हैज समथिंग टू डू विद इट नॉर्मल रिएक्शन हियर. नॉर्मल नॉर्मल फोर्स ऐसा है. अगर आप सी वेसल को देखोगे तो इस केस में लिक्विड इज एक्सर्टिंग प्रेशर मतलब फोर्स ऑन द साइड्स, है ना. एक्शन रिएक्शन. यहां पे देखोगे तो नॉर्मल रिएक्शन ऐसा आएगा, बराबर. उसके दो कंपोनेंट्स होंगे. और यहां देखोगे तो यहां पे भी दो कंपोनेंट्स होंगे. इसका मतलब ये कंपोनेंट्स कैंसल आउट, बराबर. यहां देखोगे तो नॉर्मल रिएक्शन इज समवेयर ओवर हियर. उसके दो कंपोनेंट्स, ये कंपोनेंट्स कैंसल आउट. व्हाट डू वी अंडरस्टैंड फ्रॉम दिस. ये ऐसी बात है दैट प्रेशर एट द बॉटम क्यों आएगा, बिकॉज ऑफ द लिक्विड, है ना. प्रेशर एट द बॉटम क्यों आएगा, बिकॉज ऑफ द लिक्विड. टप में जो आपने पानी भर के रखा है या जो भी लिक्विड होगा वो प्रेशर एग्जर्ट करेगा. व्हाट डू वी ऑब्जर्व इज एक कंटेनर में लिक्विड सबसे कम है. कम है ना, बिकॉज ऑफ द शेप. Because of the shape, does it contain same volume or less volume of water? Yes. I want answer with confidence. Does A, B and C, मैं मान लेता हूँ area same है, चलो base area same है. अब बताओ does all these three vessels वही तो नहीं होगा, वही तो बताना है यहाँ पे. फर्स्ट ऑफ ऑल वेयर यू आर मिसिंग अप इज, मैंने सबसे पहले पूछा मेरे पास ऐसे एक शेप का कंटेनर है मान लो, दूसरा कंटेनर ऐसा है, तीसरा कंटेनर ये होगा. मान लेते हैं बेस एरिया सेम है फॉर द टाइम बीइंग. अब तीनों में मैंने लिक्विड भर के रखा है अप टू सेम हाइट. अप टू सेम हाइट इज इंपॉर्टेंट. अप टू सेम हाइट वॉल्यूम ऑफ वाटर ए बी और सी में सबसे ज्यादा किस में होगा. सेम नहीं होगा, वही तो बात है. बी में ज्यादा होगा बिकॉज ऑफ द शेप. वो गलत डायग्राम है, मैं अभी जो बता रहा हूँ बेस एरिया सेम है. बी में मास ज्यादा है मतलब,
व्हाट इज प्रेशर फोर्स पर यूनिट एरिया. अभी अगर मैं तीनों के बॉटम पे एक एक पॉइंट टिक कर लेता हूं तो यहाँ पे प्रेशर आएगा फोर्स पर यूनिट एरिया, लेकिन फोर्स कौन लगाएगा? वेट ऑफ लिक्विड, मानते हो वेट ऑफ लिक्विड, क्योंकि लिक्विड ही तो है ऊपर, उसका जो वेट होगा वो प्रेशर लगाएगा. यहां तक क्लियर? नाउ आइडियली हमको ऐसा बोलना चाहिए, प्रेशर एग्जर्टेड बाय एट द बॉटम ऑफ बी शुड बी ग्रेटर देन बोथ, बोथ ना सी एंड प्रेशर एट द बॉटम ऑफ ए. सबसे ज्यादा कहां पे होना चाहिए? बी कंटेनर पे प्रेशर होना चाहिए. यहां तक समझा क्या? होना चाहिए, मैं सब बोल रहा हूं, है वो नहीं बोल रहा हूं, होना चाहिए. आइडियल कंडीशन जैसे आप सोचते हो, ऐसे क्या सोचते हो? सबसे ज्यादा वाटर बी में है इसलिए सबसे ज्यादा वेट कौन लगा रहा है? बी. वेट क्या होता है? फोर्स, फोर्स अपॉन एरिया, एरिया तीनों का सेम है. सो व्हाट यू शुड से दैट मैक्सिमम प्रेशर इज एट द बॉटम ऑफ बी. क्लियर? दिस इज रॉन्ग. व्हाई इट इज रॉन्ग? इट इज रॉन्ग बिकॉज इफ आई लुक एट मॉलिक्यूल्स जस्ट हियर, तो इसका जो नॉर्मल रिएक्शन होगा इट इज इंक्लाइंड. जो नॉर्मल रिएक्शन है, अब इसके मैं दो कंपोनेंट्स कर सकता हूं, हॉरिजॉन्टल, दे आर इक्वल एंड अपोजिट, गए गए बराबर, अपवर्ड अपवर्ड. वेट कहां होता है? डाउनवर्ड. तो यहां पे देयर इज सम फोर्स अपवर्ड आल्सो, तो नेट फोर्स क्या हुआ? डाउनवर्ड माइनस अपवर्ड. तो नेट फोर्स क्या हुआ? डाउनवर्ड माइनस अपवर्ड. मतलब ज्यादा फोर्स लगना चाहिए था लेकिन अपवर्ड कंपोनेंट ने कैंसिल कर दिया. क्लियर यहां तक? इफ आई लुक हियर, इस केस में अगर मैं नॉर्मल रिएक्शन की बात करता हूं तो यहां पे भी हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स कैंसल आउट, देयर आर डाउनवर्ड कंपोनेंट विच आर एडिंग अप, जहां जहां सरफेस पे कॉन्टैक्ट होगा. मतलब ए में सबसे ज्यादा, सबसे कम लिक्विड था, तो मैं एक्सपेक्ट क्या कर रहा था? सबसे कम फोर्स होगा, मतलब सबसे कम प्रेशर होगा. लेकिन क्या हुआ? यहां पे वेट भी डाउनवर्ड था, वेट भी डाउनवर्ड था, प्लस और एक डाउनवर्ड फोर्स आ गया. जैसे यहां पे था, यहां पे वेट आपका डाउनवर्ड था एंड देन दिस वाज वेट हियर विच वाज डाउनवर्ड, बट उसमें से एक अपवर्ड कंपोनेंट माइनस हुआ, तो जिसमें ज्यादा लिक्विड था उसमें भी रिजल्टेंट डाउनवर्ड फोर्स, जिसमें कम लिक्विड था उसमें भी रिजल्टेंट डाउनवर्ड फोर्स, सब इक्वल है. और यहां की बात करोगे अगर, तो यहां तो बेसिकली नॉर्मल रिएक्शन, मतलब यहां पे तो कोई अपवर्ड फोर्स है ही नहीं, ओनली वेट. तो यहां पे ओनली वेट ऑफ द लिक्विड, राइट? तो इन शॉर्ट, फोर्सेस एट द बॉटम ऑफ ए, at the bottom of B and at the bottom of C are equal. Do you agree with this now? Akansha, do you agree with this now? नहीं तो मैं वापस समझाऊंगा, don't worry. समझा? Clear है? नहीं. मैंने एक कंटेनर में एक लीटर पानी लिया, 10 सेंटीमीटर तक हाइट फिल हुआ. Let's say this one. मैंने दूसरे कंटेनर में 1.5 लीटर पानी लिया, वो भी 10 सेंटीमीटर तक फिल हुआ. मैंने तीसरे कंटेनर में 800 ml पानी लिया, वो भी 10 सेंटीमीटर तक ही फिल हुआ. 800 ml, 1.5 लीटर एंड 1 लीटर, राइट? सबसे ज्यादा वेट किसका होगा? 1.5 का. आइडियली फिर आप एक्सपेक्ट क्या करोगे कि बी कंटेनर के बेस पे प्रेशर सबसे ज्यादा लगेगा, राइट? लेकिन
वाटर साइड वॉल्स पे भी प्रेशर एग्जर्ट करता है, ये आपने ही मुझे बताया था पहले लेक्चर में, यू सेड इट सर, वो साइड के फेसेस पे भी तो प्रेशर होगा, होगा मतलब जहां जहां लिक्विड और सॉलिड का कॉन्टेक्ट है वहां वहां पे वॉटर प्रेशर मतलब फोर्स एग्जर्ट कर रहा है, एक्शन का रिएक्शन होगा, रिएक्शन कहां गया, रिएक्शन इज ऑलवेज नॉर्मल टू द सरफेस, तो ये जो ब्लू वेक्टर दिखाया मैंने ये रिएक्शन है, इसके दो कंपोनेंट ओरिजिनल कंपोनेंट कैंसिल हो रहे हैं राइट, तो नेट अपवर्ड कंपोनेंट बचेगा मतलब ऐड होगा, डाउनवर्ड क्या था वेट, अपवर्ड क्या है ये कंपोनेंट्स नॉर्मल रिएक्शन के, तो 1.5 लीटर ने ज्यादा फोर्स लगाना चाहिए था लेकिन अपवर्ड अपवर्ड कंपोनेंट्स ने कैंसिल कर दिया वो ज्यादा एक्स्ट्रा फोर्स को, क्लियर, 800 ml वाले ने कम फोर्स लगाना चाहिए था बेस पे लेकिन वो नॉर्मल रिएक्शन के जो डाउनवर्ड कंपोनेंट्स है वो कैंसिल नहीं हुए ना, वो एड अप हो गए ना, तो वो वेट में ऐड हो गया ना क्योंकि वेट भी डाउनवर्ड्स डाउनवर्ड्स, क्लियर, मतलब इसने कम लगाना चाहिए था पर ये भी सेम फोर्स लगा रहा है, अभी क्लियर हुआ, तीनों का बेस क्या लिया मैंने सेम एरिया, तो अपॉन एरिया अपॉन एरिया अपॉन एरिया मतलब प्रेशर एट ए प्रेशर एट बी प्रेशर एट सी और सेम, क्लियर नाउ, ये 11th की बुक अभी नहीं है अंदर पड़ी होगी, ये आपको सिलेबस में था, नो नो विद इन स्टेट बोर्ड विद डायग्राम विद डायग्राम था ये, नेक्स्ट क्वेश्चन कल हो गया है तो स्किप करेंगे, एन एयरक्राफ्ट ऑफ मास 4×10^5 किलोग्राम विद टोटल विंग एरिया 500 m² in a level flight at a height of at a speed of 720 km/h the density of air at its height is 1.2 kg/m³, the fractional increase in the speed of air on the upper surface of its wing related to its lower surface is, so you are supposed to solve now, so this type of questions you have to understand, kya bola hai an aircraft of mass 4×10^5 kg with total wing area 500 m² is in a level flight. Level flight matlab it is exactly horizontal with respect to the earth surface. It is flying with a speed of 720 km/h, which is 5/18. 18 ones are 18 40s are 45 200 m/s ka speed hai iska. Isko main bol dunga average speed. We average. Then density of air diya hai aapko. Theek hai. Fractional increase. Ye word jaise kaan pe pade. फ्रैक्शनल इंक्रीज इज डेल्टा वी बाई वी, दिस इज व्हाट दे आर आस्किंग यू, सबसे पहले हमको बताना चाहिए कि लेवल फ्लाइट में जो ऊपर का मतलब वेट mg को जो बैलेंस करता है दैट इज नथिंग बट फोर्स ड्यू टू प्रेशर डिफरेंस, मतलब डेल्टा पी इंटू ए इज द फोर्स विच इज बैलेंसिंग mg, मतलब डेल्टा पी इज mg बाई ए और m is 4×10^5, g is 10^6 upon area is 500, 4/5 आप सॉल्व कर दो ठीक दिस पॉइंट 8 और ये दो जीरो ऊपर जाके 10^4 मतलब 8×10^3 इज द प्रेशर डिफरेंस दैट यू टोल्ड मी, यहाँ तक ठीक था, अब मैं बोलूंगा कि मुझे डेल्टा v मतलब v1-v2 या फिर v2-v1 चाहिए, डिपेंड्स आप कौन से अपर सरफेस को V2 बोल रहे हो कि लोअर को V2 बोल रहे हो, उसके ऊपर डिपेंड करता है, मैं इसको V2 बोलता हूं, यहां पे इसको V1 बोलता हूं, देन आई विल यूज बर्नौली इक्वेशन व्हिच इज P1 प्लस हाफ रो V1 स्क्वायर इक्वल टू P2 प्लस हाफ रो V2 स्क्वायर, तो P1 माइनस P2 इज इक्वल टू 1/2 रो V2 स्क्वायर माइनस V1 स्क्वायर, दिस इज नथिंग बट डेल्टा P, हाफ रो V2 minus V1 into V2 plus V1. V2 plus V1 by 2, ये जो 2 है यहाँ पे, that is average, so delta P is nothing but rho by, not by, rho into V2 minus V1 into V average. And why I am doing this, you'll understand pretty soon.
that V2 minus V1 will be delta P upon rho V average. So therefore, fractional change delta V upon V will be V2 minus V1 upon V average. But as you can see already, that V2 minus V1 ka humne equation hi bana liya, and that equation is delta P by rho V average, ek yahan pe, matlab V average ka square. Correct? Clear yahan tak? Delta P ki value aapne find karke rakhi hai. Agar wo bhi nahi karni hoti, to main delta P ki jagah pe mg by a dal deta, fir ek saath solve karta, that is also fine. Right? So now you will have to solve this. So I need to make some space. Good. So ab aap kya karoge, delta P is 8 into 10 power 3, density is 1.2, V average tha 200 ka square 4, 4 into 10 power 2 ka square. Uno, sorry, 1 za 2 za, this is 1.2 aur upar 2. Isko solve karna padega, answer should be 0.17. This is how you are supposed to solve this question. Link. If you miss link anywhere, you are gone. Isliye fluid mechanics difficult lagta hai. Because you are not understanding the basic idea. Shuruaat kahan se karte hain? Shuruaat to tumhe yahan se karne chahiye. Flight level kyu hua? Gir kyu nahi raha? Abhi mere paas object isko chhod diya to niche girega wo. Kyu nahi gir raha? Because the pressure difference across the wings is providing balancing force, which will be upwards. So delta P A will be balancing mg. So delta P mil gaya. Lekin delta P, you have, this is Bernoulli's equation. You have to use Bernoulli's equation because there is motion through fluid. So Bernoulli's equation use karo. Aur maine wo gravitational head nahi likha. क्योंकि उसमें h होता है. अभी अगर 20 किलोमीटर की हाइट पे प्लेन फ्लाई कर रहा है तो उसके अपर विंग का सरफेस, मतलब विंग का अपर सरफेस और लोअर सरफेस, दे आर प्रैक्टिकली एट द सेम डिस्टेंस फ्रॉम अर्थ. तो फिर वो टर्म कैंसिल हो गया, इसे नहीं लिखा मैंने. तो आ गए यहां पे फिर सिंपल सिंपल. और v2 स्क्वायर माइनस v1 स्क्वायर हम नहीं फाइंड कर सकते. फिर क्या बोला, v2 माइनस v1, v2 प्लस v1. बट v2 प्लस v1 / 2 इज v एवरेज. तो मैं एवरेज क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि जब उन्होंने बोला है कि ये स्पीड है, तो किसका स्पीड है? प्लेन फ्लाई हो रहा है तो विंग के ऊपर सरफेस का भी स्पीड वही होगा, नीचे का भी वही होगा. एवरेज ले लिया. तो दिस इज हाउ यू सॉल्व दिस क्वेश्चन. नेक्स्ट अभी ये क्वेश्चन आपको आना चाहिए. अ प्लेन इज इन लेवल फ्लाइट एट कांस्टेंट स्पीड, ईच ऑफ इट्स टू विंग्स हैज एन एरिया ऑफ 25 मीटर स्क्वायर. इफ द स्पीड ऑफ द एयर ऑन द अपर एंड लोअर सरफेसेस आर 270 एंड 234, देन द मास ऑफ द प्लेन इज. द थिंग इज, अगर आपको पिछला फॉर्मूला बहुत अच्छे से समझा है, क्या था फॉर्मूला, हमको क्या पूछा है, मास ऑफ द प्लेन. मास ऑफ द प्लेन डेल्टा पी इक्वल टू एम जी बाय ए यहां से लाना पड़ेगा. तो अभी आप करो सॉल्व. सो द थिंग इज, आई वांट टू फाइंड एम. And M from here will be delta P into A by G. I know A, I know G. I don't know delta P. मुझे delta P find करना है. Delta P मुझे मिलेगा Bernoulli से. P1 plus half rho V1 square equal to P2 plus half rho V2 square. So I will be having P1 minus P2 is equal to half rho V2 square minus V1 square. And this is delta P. So डेल्टा पी यहां से मिल जाएगा आपको हाफ रो. वी टू की वैल्यू आपको दी है 270 किलोमीटर पर आर और 234 इज वी वन. आपको इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा इन मीटर पर सेकेंड. एंड इफ आई एम नॉट रॉन्ग, 270 इंटू 5 बाई 18 इज 75. 275 बाई 18, यस इट इज 75 स्क्वायर माइनस दिस 234 इज 5 by 180 और 13 into 5, 65. ये 65 square आएगा. You should know how to Vedic mathematics, how to find out 75 square. 7 into 8, 56. तो half rho
5625 and 6 × 7 = 42, 4 ये बता होना चाहिए स्क्वायर. तो रो दिया हुआ है, 1 ले लो, मतलब इस सब्ट्रैक्शन का हाफ. 5625 और 4225, 4225 प्लस 1000 इज 5225 प्लस 400, मतलब ये 1400 बाय 2 है, मतलब ये 700 है बेसिकली. अगर ये 700 है तो m विल बी इक्वल टू 700 इनटू एरिया ऑफ ईच, मतलब दो विंग्स होते हैं तो आप ऐसा करोगे, अपॉन g की वैल्यू 10 है तो ये आपका आ गया, एक गया 50 × 7 35 से किलोग्राम, दिस इज 3500 किलोग्राम ऑफ मास, राइट, इंक्लूडिंग पैसेंजर एंड एवरीथिंग, विच इज टू लेस. ओके, सो ये जो फ्लाइट है ये कमर्शियल फ्लाइट नहीं हो सकता, ये पैसेंजर फ्लाइट भी नहीं हो सकता, छोटा चार्टर्ड प्लेन होगा ये, राइट. नेक्स्ट क्वेश्चन, टोरेसिलिस बैरोमीटर यूज्ड मर्क्यूरी बट पास्कल डुप्लीकेटेड यूजिंग फ्रेंच वाइन ऑफ डेंसिटी 984 किलोग्राम पर मीटर क्यूब. इन दैट केस द हाइट ऑफ वाइन कॉलम फॉर नॉर्मल एटमोस्फेरिक प्रेशर इज. तो कुछ भी नहीं है, टोरेसिलिस बैरोमीटर, डरना नहीं, बैरोमीटर में आप सिर्फ प्रेशर मेजर करते हो एच रो जी से, यही मतलब होता है, गेज प्रेशर होता है ये, एब्सोल्यूट प्रेशर माइनस एटमोस्फेरिक प्रेशर, इतना ही क्वेश्चन है. अभी सॉल्व करो आप इसको, समझ लो क्वेश्चन को. अभी टोरेसिलिस बैरोमीटर हो या पास्कल ने उस टोरेसिलिस बैरोमीटर में से मर्क्यूरी निकाल के फ्रेंच वाइन डाल दिया हो, है ना, द हाइट ऑफ वाइन कॉलम फॉर नॉर्मल एटमोस्फेरिक प्रेशर. एटमोस्फेरिक प्रेशर चेंज होगा क्या मैंने अंदर कोई भी लिक्विड डाला तो? नहीं, सिर्फ लिक्विड के ऊपर डिपेंड करेगा कि हाइट कितना है. मेरे पास एक बैरोमीटर है जिसमें मर्क्यूरी है, दूसरा है फ्रेंच वाइन है, तीसरे में मैंने कुछ और डाल दिया, डजंट मैटर, मैंने कोकोनट ऑयल डाल दिया, डजंट मैटर. विल द प्रेशर चेंज? नो. इट टेल्स यू दैट टोरेसिलिस बैरोमीटर एंड पास्कल्स बैरोमीटर will measure the same pressure, which is atmospheric pressure. But this Torricelli's used mercury, so height of mercury column, density of mercury into g, height of French wine into density of French wine into g, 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 b, cancel. हमको क्या पूछा है? Height of wine column. So height of French wine will be height of mercury, density of mercury upon density of French wine. Correct? Height of mercury is 0.76 meter. Density of mercury is 13.6 × 10³. 13600 होता है basically, something like that. And that of French wine is 984. मैं इसको 9.84 × 10²² लिखूंगा. I mean, just for rough calculations. So I can say this is roughly 1 za and 1.25 za. Roughly. 1.25 × 0.75. और ये ऊपर जो रहेगा सिर्फ 10 बचेगा. तो आपको सॉल्व करना है. What is 1.25 × 0.75? Roughly 105. रफली. तो ये आ गया आपका, सब सॉल्व करने के बाद यू हैव द फाइनल आंसर टू बी 10.5 meter. तो अब मुझे बताओ, अब आपको समझेगा, सेम प्रेशर मर्क्यूरी यूज करके सिर्फ 76 cm पे मेजर किया जा सकता है. वाइन डाल दिया 10.5 meter × 3, 31 फीट का आपको बैरोमीटर बनाना पड़ेगा सिर्फ एटमोस्फेरिक प्रेशर मेजर करने के लिए, 31.5 फीट का. अगर आपको कोई और ज्यादा प्रेशर मेजर करना है तो इट विल गो इन किलोमीटर्स, राइट. सो दैट इज व्हाई थिंग्स आर डिजाइंड इन दैट वे. क्लियर? अ मेटल बॉल B1
of density 3.2 gram per centimeter cube is dropped in water, while another metal ball P2 of density 6 is dropped in density of liquid in a liquid of density 1.6 gram per centimeter cube. If both the balls have the same diameter and attain the same terminal velocity, the ratio of viscosity of water to that of liquid. Terminal velocity is 2/9 r² g, rho solid or the ball, rho liquid upon eta. क्या क्या कॉन्स्टेंट है? दिस इज कॉन्स्टेंट. क्या बोला है? सेम डायमीटर मतलब सेम रेडियस, जी कॉन्स्टेंट, करेक्ट. डेंसिटी दोनों सॉलिड्स का अलग है, वाटर का और लिक्विड का भी अलग है, राइट. मतलब ईटा इन शॉर्ट इज प्रोपोर्शनल टू द डिफरेंस इन दीज टू, राइट. मतलब सिंपल है, रेशियो ऑफ विस्कोसिटी ऑफ वाटर टू दैट ऑफ लिक्विड विल बी rho s minus rho water upon rho s minus rho liquid, correct, clear, good. लेकिन पहले केस में आपने बॉल का डेंसिटी है वो अलग, दूसरे केस में बॉल का डेंसिटी है वो अलग, राइट. तो यहां पे बहुत बार क्या होता है कि यू यूज द सेम डेंसिटी फॉर सॉलिड बट दे हैव गिवन इट टू बी डिफरेंट. In the first case, it is 3.2 and water is 1 because it is in gram per cc. Upon, in second case, it is 6 minus 1.6, 2.2, 4.4, 1/2, 0.5. Option number B. Right? This is how you can solve this question. So, here onwards, what we will do now is we will सॉल्व क्वेश्चन यूजिंग प्रोपोर्शनलिटी, क्योंकि ये कॉन्स्टेंट टर्म्स जो है वो हमको अननेसेसरीली कैलकुलेशन बढ़ाते हैं. तो जब रेशियो बोला होगा तो फिर गेट रिड ऑफ कॉन्स्टेंट्स, क्लियर. जागो जागो, यू नॉट सपोज टू स्लीप. 8 ड्रॉप्स ऑफ वॉटर each of radius 2 mm are falling through air at a terminal velocity of 8 cm per second. If they coalesce to form a single drop, then the terminal velocity of the combined drop will be. Karo solve. What I want you to remember is, kyunki humne pehle bhi v big equal to n times of v small ye sab kar chuke hain hum log. You should remember capital R is n raised to 1/3 times of small r, small n, number of drops 8 ka cube root 2, matlab 2r hai ye pata hona chahiye. Terminal velocity is equal to 2/9 r square g rho s minus rho l, right, upon eta. I don't care for this kyunki na solid change hua na liquid change hua na coefficient of viscosity change hua. Change kya hua? R. So v is proportional to r square. So v2 by v1 is equal to r2 by r1 ka square, capital R by small r ka square, capital R by small r from here is small r from here is 2. 2 square is 4. So v2 is equal to 4 times of v1. 4 into 8, 32 centimeter per second. Option number A. Right. Kadam. This is how you were supposed to solve this question. Next question. Water is conveyed through a uniform tube of 8 cm in diameter and length 3140. 3140 matlab pi cancellation hoga, pakka hoga. At a rate of what was this rate of मीटर क्यूब पर सेकेंड फ्लो स्पीड, जिसको कुछ बुक्स में क्यू से नोट किया था, मतलब पॉइज़न्स फॉर्मूला, पॉइज़न्स इक्वेशन याद है कि आपको पाई पी आर रेज़ टू 4 अपॉन 8 एटा एल. आपको क्या पूछा है? द प्रेशर रिक्वायर्ड टू मेंटेन द फ्लो, मतलब पी पूछा है. क्यू की वैल्यू कितनी है? 2 × 10⁻³ पाई इंटू पी, 8 सेंटीमीटर डायमीटर मतलब 4 सेंटीमीटर का रेडियस, 4 × 10⁻², उसका स्क्वायर अपॉन 8 × eta is 10⁻³ SI यूनिट्स, इंटू एल इज 3
3.140. Pi is 3.14. 3.14 into 1000. ये 1000 और ये 1000 कैंसिल, राइट? तो ये आपको मिला 2 × 10⁻³ इज इक्वल टू 16 × 10⁻⁴ अपॉन 8, और पी है ही, राइट? वन जा एंड टू जा ये भी कैंसल कैंसल, सभी कैंसल कर दिया तो बचेगा क्या फिर? अब तो ये आएगा आपका पी इज इक्वल टू 10⁻⁶ मतलब 10, मतलब कुछ तो हमारी गड़बड़ हुई। कहाँ पे गड़बड़ हुई? पावर 4 में हुई, मैंने पावर 2 लिखा है, तो इट बी लिटिल बिट केयरफुल। तो ये जो है ये पावर 4 है, मतलब 2 × 10⁻³ पी, 4 × 4 16 × 16 256 × 10⁻⁸ अपॉन 8, 1 जा 2 जा कैंसिल कैंसिल, अब ठीक है क्योंकि अब मुझे सीधा सीधा मिल जाएगा 10⁻³ बराबर 16 × 10⁻⁸, मैंने पहले बताया था 1/16 इज हाउ मच, 0.0625 10⁻³ + 8 मतलब 10⁻+5, ओके करेक्ट करेक्ट है ये, मतलब 6.25 × 10³, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर? पॉइजनस फॉर्मूला पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। अ स्क्वायर प्लेट 0.1 मीटर साइड मूव्स पैरेलल टू सेकंड प्लेट विथ वेलोसिटी 0.1 मीटर/सेकंड, बोथ प्लेट बीइंग इमर्ज्ड इन वाटर। If the viscous force is 0.002 newton, the coefficient of viscosity is 0.001, distance between the two plates, कुछ भी नहीं है, two plates है, square plates है, मतलब it is just like two layers of liquid, और two layers of liquid में distance कितना है, dx है, ऐसा बोलने की कोशिश है यहाँ पे, और कुछ नहीं, that simple, so this is dx, तो f is equal to a eta dv by dx. You are supposed to find out dx, so dx is equal to a eta dv by f. A is 0.1 into 0.1, क्योंकि square plate है तो 10⁻² होगा, eta 10⁻³ दिया हुआ है, और dv 10⁻¹ दिया हुआ है, upon force 2 × 10⁻³ दिया हुआ है, gone, 1/2 is 0.5. 0.5 × 10⁻³, ऐसा आपका आंसर, 10⁻³ ऐसा आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी में है, 0.0005 ऑप्शन नंबर डी, खत्म। सो वी आर गोइंग टू स्टॉप हियर।